10 अप्रैल यानी कि डॉक्टर सैमुअल क्रिश्चियन फ्रेडरिक हैनेमन का बर्थडे। तो ये 10 अप्रैल जो है वर्ल्ड होम्योपैथिक डे के रूप में मनाया जाता है। उनकी ही ये होम्योपैथी जो है देन है, उन्होंने इसका आविष्कार किया था, तो उनकी बदौलत ही आज होम्योपैथी का सफल इलाज कर रहे हैं। तो हैप्पी होम्योपैथिक वर्ल्ड डे, होम्योपैथिक डे की सबको शुभकामनाएं।